नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर सहज जोशी आज आपको फीवर, कफ, कोल्ड और कोराइज़ा की होम्योपैथिक मेडिसिन कुछ बताऊंगा जिसके बहुत ही असरदार रिजल्ट्स हैं। जिसको लेने के बाद आपको तरह तरह के एंटीबायोटिक्स, पैरासीटामोल, डाइक्लोफिनेक, एसिलोफिनेक, नीमोस्लाइड लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये जो होम्योपैथिक दवाइयाँ मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये बच्चों के लिए तथा एडल्ट्स दोनों ही यूज़ कर सकते हैं। इनको यूज़ करने के बाद आपको पैरासीटामोल, डाइक्लोफिनेक, निमोसिलाइड और तरह तरह के एंटीबायोटिक्स यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे कि इन एंटीबायोटिक्स और इन दवाइयों के, एलोपैथिक दवाइयों के बहुत ही दुष्परिणाम सामने देखने को आते हैं। जो इनमें से सबसे पहली दवाई, होम्योपैथिक दवाई आती है, वो है आपकी SBL बायो कॉम्बिनेशन नंबर 6। स्पेशली कफ, कोल्ड एंड कैथरे के लिए होती है ये। जो दूसरी सबसे अच्छी दवाई है जो मेरी प्रैक्टिस में आती है, वो है फेरोसिन सिरप, हैप्टिको कंपनी की फेरोसिन सिरप। इसके भी बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स हैं। ये लिक्विड फॉर्म में, सिरप फॉर्म में होता है। मेरे द्वारा बताई गई ये दोनों ही दवाइयाँ एक्यूट कंडीशंस में बहुत ही लाभदायक हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में इसके डोजेस लिखे गए हैं कि आपको दवाइयाँ कैसे कैसे लेनी है, जिससे आप पूर्ण रूप से निजात पा सकते हैं अपनी बीमारी से। यदि फिर भी आपको कोई परेशानी होती है तो कमेंट बॉक्स में आप अपने परेशानी लिख सकते हैं। मैं आपके लिए पर्टिकुलर होम्योपैथिक दवाई बता दूंगा। आशा करता हूँ कि आपको ऑडियो और वीडियो की क्वालिटी दोनों ही अच्छी मिल रही होगी। यदि आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसको आप लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, आपका दिन शुभ रहे।